अब तू है ना, लो भैया इसको, चल बेटा सेकंड वाली में। बेटा आगे पैर कर ले आराम से। आज ये रंगनाथ का मेला लगा हुआ है, रंग जी मंदिर का। इस मेले में जो है मेले का देखने बच्चे लोग आए हुए हैं। मोहित शर्मा कह रहे थे हमको वाटर वोटिंग करनी है, तो भैया लोग वोटिंग करो। ये आप देख सकते हैं, ये साइड में लग रहा है ये मोहित। प्रत्येक वर्ष ये मेला लगता है, वार्षिक मेला नियम से चला आ रहा है। रंगनाथ जी का दक्षिण भारत का ये मंदिर है। मोहित बेचारा सीधा सीधा चलाने का प्रयास कर रहा है, लेकिन बीच में उसे लोग रोक लेते हैं। यहाँ ये गया, नहीं चलेगी, बड़े पे चलेगी। आज 11/3/2018 राधा रंग गोदा नमनार का ये जो वार्षिक महोत्सव होता है, रंग जी का मेला, वो मेला देखने हुए आए हैं। मयंक शर्मा वोटिंग कर रहे हैं, देख सकते हैं। तीसरी वोट में लास्ट में है, सेकंड नंबर की वोट में। मोहित आजा, मोहित काफी लोग अब आ जाए हुए हैं। मोहित की मम्मी वगैरह भी आई साइड खड़ी है। बच्चे की सेफ्टी के लिए आ रहा अभी तो गाड़ी चला लेने तो थोड़ी देर उतार आगे कर देखूंगा। अरे पानी भर जाओ, पीछे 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 चला। अभी बेटा खाली होने दे। राधिका को डर लगता है वोटिंग करने में, लेकिन मोहित शर्मा जो है डरता नहीं है। मोहित एक बार में ही बोला कि हाँ मैं करूँगा। मोहित, राधिका ने मना कर दिया, बोले मुझे डर लग रहा है, मुझे नहीं बैठना।
मैंने कहा चल ठीक है, तेरे को दूसरे झूले में झुलाएंगे। तो ये मोहित का यहाँ झूला पूरा हो गया। 2 नंबर की गाड़ी में ये देखो ये आ चुका है और मोहित की सवारी पूरी हो चुकी है। इधर उतारते, इधर जाओ जाओ जाओ।